भाई बारिश के मौसम में तो हम इंडियंस की तो आदत होती है पकौड़े खाने की, तो चलिए बनाते हैं ब्रेड पकौड़ा। तो यहाँ पे हम उसकी स्टफिंग रेडी कर लेंगे। इंग्रेडिएंट मैंने मेंशन कर दिया स्क्रीन पे। तो यहाँ पे हमारी चटपटी से स्टफिंग रेडी हो गई। ब्रेड लिया, उसमें ग्रीन चटनी डाली, टमाटो केचप डाला, स्टफ कर दिया और इसे ट्रायंगल शेप में कट कर लिया। और फिर यहाँ पे हम बेसन का घोल रेडी कर लेते हैं। तो बेसन में जो भी मैंने बेसिक मसाले डाले हैं वो मेंशन कर दिए। तो यहाँ पे हम इसे मिक्स कर लेंगे पानी डाल के, और उसकी जो थिकनेस है वो कुछ इस तरीके से रखेंगे। यहाँ पे एक एक करके सारे ब्रेड पकौड़े फ्राई कर लेंगे, और इतने चटपटे बनते हैं ना कि आपकी फैमिली तारीफ़ करते थकेगी नहीं। तो रेसिपी अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए।